बात है कि बहुत अदब और एहतराम से अपनी अपनी जगह खड़े रहकर ज़ियारत करें। मैं मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि محمد آل محمد ایک سورہ فاتحہ تین دفعہ سورہ توحید تمام مومنین مومنات محرومین تمام علماء تمام شہداء استاد شہید سبط جعفر شہید عارف حسینی بسم اللہ الرحمن الرحیم امام زمانہ کی سلامتی کے لیے ایک دفعہ صلوات بھیج دیں عظیم حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی یومن الخائفین وَيُنَجِّي الصَّالِحِينَ وَيَضَعُ الْمُسْتَكْبِرِينَ وَيُهْلِكُ مُلُوكًا وَيَسْتَخْلِفُ آخَرِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ الثَّقَلَيْنِ مَحْبُوبِ رَبِّ الْمَشْرِقَيْنِ وَالْمَغْرِبَيْنِ جَدَّ الْحَسَنِ وَالْحُسَيْنِ نَبِيِّنَا سَيِّدِنَا اب القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا لتراب مقدم الفدا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب الحکیم والقرآن المجید وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون صلوات بھیج دیں محمد حضرت سید الشہداء کربلا حق اور باطل کا ٹکراؤ ہے اور انسان ہر دور کے اندر اس ٹکراؤ کو دیکھ رہا ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو یہ واضح کرنا ہے، اپنے آپ کے لیے اس بات کو روشن کرنا ہے کہ ہم کس طرف کھڑے ہوئے ہیں۔ ظاہری طور پر بعض اوقات انسان جو ہے وہ گفتگو کر جاتا ہے، نعرے بھی مار لیتا ہے، لیکن اپنے کردار اور اپنے عمل سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کس بلاک میں کھڑا ہوا ہے۔ قرآن ان دو ٹکراؤں کا کافی جگہ ذکر کر رہا ہے، جیسے کہے تھے آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ دعوت انبیاء ہے یہی کہ صرف خدا کی عبادت کرو اور اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت مت کرو، اور
نبیوں کو جو دو کام دیے گئے وہ سب کے لیے مشترک کام تھے، دو کام، ایک یہ کہ وہ لوگوں کو ڈرائیں بھی صحیح اور لوگوں کو بشارت بھی دیں، یعنی دونوں چیزوں کو بیلنس کریں، صرف ایسا نہیں ہے کہ صرف ڈراتے رہیں، مطلب صرف انسان جو ہے وہ ڈراتا ہی رہے۔ ایک عالم دین ایک جگہ کافی دن مجلس پڑھتے رہے اور لوگوں کو صرف ڈراتے رہے، خوف سے، قبر سے، قیامت کی ان سزاؤں سے، تو خواب میں سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا، امام نے ان سے کہا کہ دیکھو خدا کی بارگاہ سے صرف انذار نازل نہیں ہوا کہ صرف ڈراؤ، خدا رحمت بھی تو نازل کر رہا ہے اپنے بندوں کے اوپر، اور میں واسے رحمت ہوں، سید الشہداء واسے رحمت ہیں۔ آیت اللہ غازی طباطبائی خود فرماتے ہیں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام رحمت واسے ہیں، یعنی امام کی رحمت، آپ جانتے ہیں کہ پہلے بھی عرض کی کہ امام روزے عاشورہ اپنے بچوں کی قربانی کے بعد بھی ہدایت کر رہے ہیں کہ شاید ان میں سے کوئی ایک شخص ہدایت پا جائے، رحمت واسے یہی ہے۔ اب یہ مجالس بھی اسی رحمت کی طرف دعوت دے رہی ہے، تمہارا تعلق کسی فرقے سے، کسی مذہب سے، کسی اسکول آف تھاٹ سے، کسی آئیڈیالوجی سے ہے، اب یہاں آؤ، یہ رحمت کی طرف تمہیں لے کے جائیں گی۔ اب یہ جو کام انبیاء کا اللہ نے دیے ہیں، سارے نبی اسی اسٹریٹجی سے دنیا میں آئے، ظاہر ہے اس کام کو لے کر آئے، ایک پلان دیا گیا ہر نبی کو، اس کے زمانے کے حساب سے پلان دیا گیا، لیکن اس کے مقابلے میں ہر نبی کو اپنے زمانے کے حساب سے مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑ گیا۔ ایک جنگ، ایک جبہ جو ہر نبی کے مقابلے میں آیا، وہ شرک ہے، اور شرک کے ساتھ جو ہے اللہ کے اولیاء کا مقابلہ کیا گیا۔ آپ دیکھیں کہ جو بہت زیادہ جس کا ذکر کیا جاتا ہے، اور آپ قرآن میں دیکھ بھی رہے ہیں کہ وہ ایک بڑی تعداد جو لوگوں کے مقابلے میں آئی، وہ خدا کے مقابلے میں معبود بنایا گیا، یعنی معبود کے مقابلے میں معبود، الہ کے مقابلے میں الہ بنایا گیا۔ ظاہر چیز کریٹ کی جائے گی تو دوسری طرف پبلک جو ہے وہ ڈائیورٹ ہوگی، اور اسی شرک نے آخر جو ہے دنیا کو بربادی کی طرف لے کر گئے۔ اور یہ صرف ظاہر نے، قرآن جہاں شجر طیبہ کا ذکر کر رہا ہے، وہاں شجر خبیصہ کا بھی ذکر کر رہا ہے، دونوں کی، لیکن ایک کھوکھلا ہے اور ایک کی جڑیں مضبوط ہیں، دونوں میں بہت فرق ہے۔ اسی طرح باطل خود وجود نہیں رکھتا، وہ حق سے ملاوٹ لیتا ہے، یعنی بت جو ہے وہ خود کچھ بھی نہیں ہے، آپ بت پتھر پڑے ہوئے ہیں، آپ مجسمے کھڑے کر دیں، کسی نے کچھ کرنا ہے نہیں، حق کی ملاوٹ کرو بت میں، کیا یہ معبود ہے؟ ایک خالق، حق خالق کیا ہے؟ خالق ہے، رب ہے، پالنے والا ہے، الہ ہے۔ اب وہی چیزیں اس پتھر میں ڈالو گے تو کام چلے گا، ورنہ ایسے کون پتھروں کی پوجا کرے گا؟ کہو یہ بارش والا ہے، یہ روٹی والا ہے، یہ فلانے والا ہے، یہ ساری چیزوں والا ہے۔ خوب، یہ حق کو ملانا پڑتا ہے باطل، یہی کام جو ہے وہ لوگوں نے کیا، اسی فورم کو، اسی سٹائل کو کاپی کر کر دوسری طرف لوگوں کو ڈائیورٹ کیا۔ اور یہ خبریں، یہ غیب کی خبریں جو پہنچتی تھیں، جو فرعون تک پہنچیں، نمرود اور ان لوگوں تک جو پہنچتی تھیں، یہ خبریں پہنچانے والا بھی جو ہے اللہ ہی کا ہے، تو اللہ کا، لیکن اب کیا کریں، بہرحال اس کی ڈیوٹی یہی تھی ان خبروں کو جو ہے وہ پہنچایا جائے۔ آج کے زمانے میں وکی لیکس، وہ زمانے میں شیاطین نے اس الہی خبروں کو جو ہے وہ ان لوگوں تک پہنچایا، ورنہ فرعون کے پاس ایسا کون سا علم تھا کہ جو اسے پتہ چل گیا کہ ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو تمہاری حکومت کو پلٹ دے گا، اسے کیسے پتہ چل گیا؟ کوئی ہے جو یہ خبریں، حقیقی خبر ہے، یہ سچی خبر ہے، مگر پہنچا رہا ہے۔ خوب عزیزان محترم، یہ دو سسٹم ہمیشہ سے آ کر ٹکراتے ہیں، اور یہ ٹکراتے رہیں گے،
जब तक कि हाकमियत हक की ना हो जाए। और जो लोग हैं वो इसी में आजमाए जाते हैं। शिर्क इतना बारीक है, शिर्क खफी इतना बारीक है कि स्या एक कीड़ा स्या पत्थर पे और रात की तारीकी में नजर आएगा, इतना बारीक है शिर्क। और ये शिर्क खफी है यकीनन, लेकिन इस शिर्क को कैसे दूर करे आदमी, इसीलिए अल्लाह ने अपने सिस्टम को अपने निज़ाम को भेजा। जितना भी कोई अल्लाह के विलायत के सिस्टम से दूर होगा शिर्क बढ़ता चला जाएगा। शिर्क खफी है, यहाँ बाज़ मामलात में आप खुदा का शरीक किसी को नहीं ठहरा रहे, लेकिन आपका अमल आपका किरदार उस तौहीद से दूर होता जा रहा है। आज दुनिया में मुसलमानों की तादाद आप देख लेंगे कितनी बड़ी है, कितने मुसलमानों के मुल्क हैं, मगर इतनी बड़ी तादाद में मुसलमान होने के बावजूद आप मुसलमानों के अपने अंदर मुश्किलात देख लें। ये क्या है, मतलब क्या अल्लाह को नहीं मानते? आप किसी को रोड पे रोकें जो सिग्नल तोड़ के जा रहा हो, जैसे हम लोग भी आजकल, हमसे तो तोड़वा ही देते हैं कि अभी तो खड़ा होना मुनासिब ही नहीं, मौलाना साहब की गाड़ी गुजर जाए। वैसे आप किसी को बोले कि ये गलत काम है, और गलत काम है, मुल्क के कानून का एहतराम करना चाहिए, कोई भी बालातर कानून से नहीं होना चाहिए, होना तो यही चाहिए। जब कोई और जाता है तो हम कहते हैं लो भाई, जब हम खुद तोड़ते हैं तो कुछ नहीं होता, दूसरों को हम ये कहते हैं। वो अगर आप कोई भी गलत काम करें, चोरी खुदा ना खास्ता करें, किसी का हक खाए, तो आप उसको बोले अल्लाह को नहीं मानते तुम? बोला मानता हूँ अल्लाह को। कहा फिर ये क्यों कर रहे हो? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि यहाँ अभी तौहीद मजबूत नहीं है। और जितना इंसान अमलन ज़ईफ होगा उतना वो अपने, ऐसा नहीं है कि वो माबूद का इनकार कर रहा है, नहीं, विलायत उसके वजूद पे ज़हूर नहीं कर रही। दो शहर रिवायात बयान करती हैं, एक शहर बलद तैयब है यानी पाक शहर है, एक बलद खबीस है यानी खबीस। जो पाक शहर है, जो तैयब शहर है, उसमें जो भी बोया जाएगा बेहतरीन दरख्त मेवेदार दरख्त निकलेगा, लेकिन जो खबीस शहर है वो शहर में जो बोया जाएगा तो खारदार कीड़े, खारदार दरख्त, कांटेदार चीज़ें निकलेंगी। वो ये क्या है, ये रिवायात जब इनको कह रही है कौन से शहर हैं, ये वो शहर हैं कि जो तैयब है, जहाँ विलायत हाकमियत रखती है, ये विलायत जहाँ हाकमियत रखती है वहाँ हमेशा मेवेदार दरख्त निकलेगा, और जहाँ विलायत को हटा दिया वहाँ आपको शक्लें भी टेढ़ी मेढ़ी नजर आती हैं, बाकी तो दूर की बात है। अज़ीज़ाने मोहतरम, खूब बहुत अदब एहतराम के साथ गुफ्तगू ताकि बात पहुँचे, असल अदब बात पहुँचाना है, जाने मोहतरम बात पहुँचनी चाहिए। अब ये जो विलायत का शहर है, अब ये जो तैयब शहर है, मतलब क्या चाह रहे हैं, वो जो दूसरी ताकतें हैं वो इस शहर को छोड़ देंगी? नहीं, उसका अपना सिस्टम है, उसने अपने सिस्टम को डिज़ाइन किया हुआ है कि कैसे लोगों को करप्ट किया जाए। ये करप्शन नई नहीं है जो आज आपको दुनिया में नज़र आती है, ये करप्शन बहुत पुरानी है। सबसे पहले जो करप्ट किया है वो शैतान ने किया है, इबलीस ने आकर लालच देना, लोगों को उकसाना। जब आपने वो वाक़या सुना कि जब मक्का वाले मायूस हो गए, उनकी समझ में नहीं आ रहा कि ये एक एक इस शख्स को कैसे रोकें, ये जो इतना हमारे पूरे सिस्टम को हिला रहा है। मैंने आप देखें कि जो कई अरसे से बुतों की पूजा करते थे, जिन्होंने खाना काबा में पता नहीं कितने बुत रखे हुए थे, उन बुतों में कितनी कैटेगरियाँ थी, और दूसरे शहरों से लोग आते थे और बुत का तवाफ़ और इनकी अपनी इबादतें जो भी ये करते थे, तो जो आसपास थे उनका पूरा सेटअप था ना, उनका बिजनेस था, उनके कारोबार चलते थे, उनके मेले लगते थे। अब वहाँ एक शख्स आया है और इन सब की नफ़ी कर रहा है, तो उन्हें तो अपनी दुकानें बंद होती हुई नज़र आई। क्यों? क्योंकि वो हयात दुनिया के तलबगार थे। सूरह तौबा में परवरदिगार जब कुछ आयतें जो नाजिल हुई हैं जिनका ताल्लुक जंगे तबूक से है,
जब रसूल खुदा ने कहा कि जाओ, क्योंकि जंग तबूक का मामला रोम बहुत दूर था, तो ये आयतें किसी और के लिए नहीं है, या अय्युल लजीना आमनू, उन लोगों के लिए जो ईमान लेकर आए हैं। क्या कह रहा है परवरदिगार इनसे कि ये तुम हयात दुनिया की खातिर, रसूल खुदा कह रहे तुम सुस्ती कर रहे हो, किसकी खातिर, किस चीज़ की खातिर तुम्हारे वजूद में कसालत आ रही है कि तुम कह रहे हो कि बहुत दूर है या जाना नहीं है, या क्यों हयात दुनिया, दुनिया जब रौनक बन जाए तो फिर इंसान खुदा की बारगाह में अपने नबी के पैगाम को भी सही तरह नहीं सुनता। खूब यही वजूद, यही चीज़ ये जो हमारी ज़िंदगी के अंदर है, खूब ये यही है कि ये सिस्टम बड़ा डिज़ाइन सिस्टम है। हज़रत रसूल खुदा ने जब ये ऐलान किया, उन्होंने पूरी कोशिश की अब आप देखिए ना कि तौहीद के मुकाबले में कितने सिस्टम जो हैं वो तारीख में आए। जड़ एक ही है उनकी, खोखली है, लेकिन वो अपनी कोशिश से पीछे नहीं हट रहे। जब सब जो है वो मक्का के कबीले मायूस हो गए, बैठे हुए हैं, प्लानिंग कर रहे हैं कि अब क्या करें, तो ऐसे में कौन, एक बूढ़ा सा बंदा इनके पास आया और उसने इनको मशवरा दिया। क्या मशवरा दिया कि मार दो। कहा कैसे मारें, बनी हाशिम से है, कबीला बहुत बड़ा है, कुरैश बनी हाशिम में है। कहा तो ऐसा करो, सारे कबीलों से एक एक बंदा जमा करो और फिर मार दो, ताकि किसी पर इल्ज़ाम आए भी तो इतने सारों, इतने कबीलों से कौन लड़ेगा। खूब ये जो प्लानिंग, ये जो स्ट्रैटेजी दी गई है, ये उन मक्का वालों के जहन में थोड़ी थी कि जो बुतों की पूजा किया करते थे, उन्हें क्या पता, उन्होंने तो, उनको तो घर बनाने नहीं आते थे, जिस जहालत की ज़िंदगी वो ज़िंदा रह रहे थे। ये तो रसूल ने आकर उनको कहाँ से कहाँ ले गए। जब ये उन्होंने पूरी प्लानिंग की, और बहरहाल अपनी पूरी प्लानिंग, यानी शैतान का ये आखिरी कार्ड था ज़ाहिरन मक्का में, कि जो उसने खेला। दुश्मन जब सारे जरियों से, करप्शन के तरीकों से एक फर्द को गिरा ना पाए, आखिरी हरबा क्या होता है, इस शख्स को डिलीट कर दो, इस शख्स को हस्फ कर दो, हटा दो, यही प्लानिंग थी। मगर वो सब पूरी ताकत के साथ शैतान के मशवरे पर अमल करते हुए, शैतान को आप क्या समझ रहे हैं, शैतान को नॉर्मल है, जो कितने हजार सालों से इंसान की सरिच से वाकिफ है। अभी जो शैतान है वो मेरे अबाउजदाद से वाकिफ है, मेरे दादा कैसे थे, मेरे परदादा कैसे थे, उनके अंदर कमजोरियां कैसी थी, ये कमजोरियां इसके अंदर भी होंगी। शैतान इनको जानता है, जो सब नबियों के मुकाबले में आया हो उसका मशवरा बेकार मशवरा जाहिरन नहीं था, लेकिन वहां पर वही धोखा खा गया जो उसने पहले दिन धोखा खाया, कि वो अपनी तो पूरी प्लानिंग कर कर इन सबको भेज दिया, मगर उधर अल्लाह की प्लानिंग सो रही थी कि जब ये वहां गए, इन्होंने हमला किया, देखा, हटाया, तो क्या देखा कि नया सिस्टम खुदा ने इंट्रोड्यूस करा दिया है। और ये ऐसा सिस्टम है कि कयामत तक हर कुफर निफाक शिर्क के मुकाबले में आ जाएगा। यही तो वजह है कि पूरी प्लानिंग उसने फिर की। 50 साल में रसूल के मिंबर पर ऐसा शख्स आ गया जो हराम को हलाल, हलाल को हराम कर रहा। आप तसव्वुर कर सकते हैं, 50 years आर नथिंग, 50 साल कुछ नहीं, तो सहाबी जिंदा हैं, लोगों ने रसूल को देखा हुआ है, मगर ऐसा शख्स आ गया और वही सिस्टम करबला पहुंच गया। और करबला में ऐसी करबला डिजाइन की इमाम हुसैन ने, आज तक दुश्मन सिर्फ हुसैन के नाम से घबरा रहा है। ये हम अपने आप को देखें कि हम कहाँ खड़े हैं, जाने मोहतरम, हमसे भी तो सवाल होना है, हमको मजलिस में वाह वाह करने थोड़ी आते, आपसे मुझसे सवाल होना है कि तुम इस दौर के अंदर तुम्हारा स्टेटस क्या है, तुम किस स्टेटस पे खड़े हो,
تم اس وقت جو موومنٹ ہو رہی ہے دنیا کے اندر امام کے لیے اسلام کے لیے، اصل بالا تر اس فرقے ہو جائیں اب ہم لوگ، ہم لوگ کب تک فرقوں میں بٹے رہیں گے؟ کب تک ہم جو ہے وہ دشمنوں کی اس تزریق کا، دشمن کے پاس بہترین حربہ ہوتا ہے، جب کسی بھی کہیں پہ بھی کوئی چیز خراب کرانی ہو تو تفرقہ ایجاد کر دو، کسی ایک فرقے کو مشکل کر، جیسے آج کل آپ کے سامنے مشکلات ہو رہی ہیں مجالس کی، پنجاب میں آپ کو زیادہ سننے میں آتی ہیں، سندھ کی حکومت تو کیونکہ سندھ مولائی ہے تو تھوڑا یہاں معاملے بہتر ہوتے ہیں، پنجاب میں تو آپ کو پتا ہے آج کل کتنی، صرف کیا ہے کچھ نہیں کر، تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، نہ تاریخ کچھ کر پائی، نہ اس زمانے میں دیکھیں سید الشہداء کے حرم کے اوپر بلڈوزر تک چڑھا دیے گئے، سب کچھ ختم کر دیا گیا، مگر آج آپ کروڑوں کی تعداد میں حسین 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 پہنچ رہا ہے، زندہ باد، مردہ باد، مردہ باد، اللہم صلی علی محمد. اب یہ کمزوری یہ جو ہمارے اندر پائی جاتی ہے، یار دیکھیں دشمن، دشمن تو کھوکھلا ہے، دشمن باطل ہے، باطل کا وجود نہیں ہے، باطل حق کا سہارا لیتا ہے، کوئی نہ کوئی احساسات کا سہارا لیتا ہے، کوئی نہ کوئی حقیقت کا سہارا لیتا ہے، کہیں رسول خدا کے نام سے، کہیں اصحاب کے نام سے، کہیں اہل بیت کے، کہیں نہ کہیں اب ہم اپنے اندر دیکھ لیں، اگر جذبات ابھار رہے ہیں تو امام علی کے نام پر دشمن کھیل جاتا ہے، ہم کیونکہ دشمن کھوکھلا ہے، وہ یہ سہارے لے کر نفوس کرتا ہے، اور یہی نفوس پھر اندر سے پھینک دیتا ہے، کمزوری ہماری اپنی ہے، کیونکہ ہم سب بٹے ہوئے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہم دنیا کے طلبگار ہیں، حیات دنیا خوبصورت ہے، دنیا کی زندگی، دنیا کی زندگی ہمیں سب کچھ لگتی ہے، مگر انسان حقیقتاً اس بات کو دیکھتا ہو کہ اسے اس دنیا سے بہت جلدی جانا ہے، تو کیا وہ دین کے معاملے میں کوتاہی کرے گا؟ جسے یہ بتاؤ کہ یہ میری آخری نماز ہے تو کیا وہ نماز کو ترک کرے گا؟ ایک اولیاء خدا اپنی ہر نماز کو ایسے پڑھتے تھے جیسے یہ ان کی آخری نماز ہے، ابھی آپ کو مجھے پتہ چل رہا ہے کہ بھائی یہ جو فجر آ رہی ہے یہ آخری ہے، کیسی نماز پڑھوں گا میں فجر کو؟ سر سجدے سے نہیں اٹھاؤں گا، تاکہ میں مروں تو سجدے میں ہی کچھ اچھا پیکج ہو جائے میرا وہاں پہ بھی، کہ بھائی سجدے میں مرا تھا، کتنا خوش ہوتے ہیں نا ہم لوگ کہ جی نماز کی حالت میں مر گئے، جی ماتم کرتے ہوئے مر گئے، مجلس میں مر گئے، زیارت پہ مر گئے، کیوں کیوں خوش ہوتے ہیں ہم لوگ؟ اداسی تو ہوتی ہے، غم تو ہوتا ہے اپنے کا، لیکن ایک خوشی بھی تو ہوتی ہے کہ اچھی جگہ سے چلا گیا، خوب یہ ہر آدمی جاتا ہے، خوب کیا میں اپنی عبادت کو یہ سمجھ کے کر رہا ہوں؟ میں اپنے کسی، اور خدا نہ خواستہ انسان گناہ کرتے ہوئے مر جائے، یعنی تو موقع ہی نہیں ملا توبہ کا، کیا کریں گے آپ؟ خدا نہ خواستہ، جانے محترم، اس کا مطلب ہے کہ لمحہ لمحہ پریسائزلی آپ کا ملی سیکنڈ بھی جو ہے نا وہ سیف ہو رہا ہے، اس کے اندر بھی آپ کو نوٹ کیا جا رہا ہے، آج معاشرے میں جو بگڑتی ہوئی چیزیں ہیں، فساد اخلاقی ہے، اخلاقی برائیاں ہیں، چوری ہے، جھوٹ ہے، حسد ہے، بغض ہے، کینہ ہے، خود پسندی ہے، معاشرے میں گھروں کے اندر لڑائیاں، مال کی خاطر، گھر کی خاطر، رشتوں میں نفرتیں، کس وجہ سے ہیں؟ کیونکہ ہم اس حیات دنیا کو سب سمجھ بیٹھے ہیں، ایک دوسرے سے ناراض کیوں ہے؟ اس نے بلایا نہیں، اس نے یہ نہیں کیا، اس نے وہ نہیں کیا، خوب کیا ہو گیا؟ کتنے دن زندہ رہنا ہے تم نے؟ کیوں گلے سڑے وہ عیاس کی طرح، جو کہ گلے ہوئے پیاس اور کچھ سبزیوں کو دیا کہ لے کر اس کو ٹانگتے رہو، لے کے پھرتے رہو، دو تین دن پھرا، گل گئے اور گل گئے اور گل گئے، بو آنے لگی، کہا نہیں چلا جاتا، کہا یہ جو اندر بغض اور کینہ ہے نا، یہ بالکل اسی گلے ہوئے پیازوں کی طرح ہے، تمہیں بو نہیں آ رہی،
रिवायात है ना, जो शख्स झूठ बोलता है उसके मुंह से ऐसी बू आती है कि मलाइका भी परेशान हो जाते हैं, और हम तो कितने आराम से झूठ बोलते हैं। खूब वज़ाने मोहतरम, खूब ये मुश्किलात क्यों है? क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है, खुदा की तरफ रुजू नहीं है। जिस शख्स को खुदा की अबूदियत करनी है वो बहुत सुकून से पढ़ता है। आयतुल्ला जवाद मलिक तबरेजी बताते हैं अपने उस्ताद से गालिब मुल्ला हुसैन कुली हमदानी से बयान करते हैं कि सजदे की हालत में जिक्र यूनुसिया किया करो, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। सजदे में वो खुद बताते हैं, वो तो हज़ारों की तादाद में उनके शागिर्द 3-3, 3.5-3 हज़ार दफ़ा सजदे में पड़ा करते थे। वैसे जो तादाद है उनकी, उन्हीं से जो बयान की जाती है, वो 3-350 दफ़ा है। लेकिन क्या हमने ज़िंदगी में एक दफ़ा सजदे में पड़ा? हम क्या अपने आप को खुदा ना खास्ता नऊज़ु बिल्लाह क्या अल्लाह के नबी से बेहतर समझते हैं? अल्लाह का नबी हैं, मासूम है, तरके उला हो गया, थोड़ी सी नाज नबी हैं, अल्लाह से नाज कर सकते हैं, कौम को छोड़ के चले गए, कौम ने तौबा कर ली, अल्लाह ने मछली के पेट में डाल दिया, रात की तारीकी, समंदर की तारीकी, मछली के पेट की तारीकी, 3 जुलूमात अंधेरा छा गया, 6 माह तक अल्लाह का नबी उसके अंदर क्या कह रहा है? ला इलाहा इल्ला सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, परवरदिगार मैंने खुद अपने ऊपर जुल्म किया है। अब क्या मैं अपने ऊपर जुल्म नहीं कर रहा? क्या मैं अपने माशरे पे जुल्म नहीं कर रहा? मैं खुदा की वादानियत को कैसे पेश करूँगा, कैसे जवाब दूंगा? जाने मोहतरम, आज अगर इस्लाम की हाकमियत नहीं हो रही तो मैं और आप कसूरवार हैं, क्योंकि जहां मुझे मिलता है हम करप्ट हैं, हम करप्शन कर रहे हैं। और उसका दूसरा जो शजरे खबीसा है, वो बलद खबीस जो है, वो अपनी पूरी पेनेट्रेशन कर रहा है, वो इन जवान के दिल, जिनके दिल जो है वो जिक्र इलाही में मशगूल होने चाहिए, वो इन जवानों के दिलों में बेहयाई, बुराई, दुनिया की मोहब्बत, ज़ाहिरी दुनिया की लालचें, जर्क और बर्क डाल रहा है। हम क्या कर रहे हैं? हम अपने बच्चों को तालीम, एजुकेशन अच्छी, पढ़ाई अच्छी, यूनिवर्सिटी अच्छी, लेकिन तरबियत अच्छी के लिए कोई हमारे पास सिस्टम है कि नहीं है? हम मुसलमान हैं आखिर, मतलब कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो सिस्टम हो। मजलिस तो खुदा का शुक्र करें कि अल्लाह ताला ने हमें ये रिस्क और नेमत दी है, कि अगर ये हमारे पास ना होती तो किसने अल्लाह को याद करना था? आप देख ले, जिस उम्मत के पास जिक्र नहीं है उसका हाल आपके सामने है, और अगर है और बगैर विलायत के है तो भी हाल आपके सामने है, आपके सामने है। और जाने मोहतरम, खूब हमारी बहुत जिम्मेदारी है, ला इलाहा इल्लल्लाह को कायम करना है। आप आंखें बंद नहीं कर सकते कि मेरे घर के बराबर में बुराई हो रही है और मैं कुछ भी नहीं करूं, नहीं, ऐसा कब तक आप करेंगे? कैसे करेंगे? मतलब खुदा की बारगाह में कैसे जवाब देंगे आप? सही तो शहदा इसी बुराई को रोकने के लिए तो करबला आए थे, वरना इमाम हुसैन मदीना में बड़े आराम से रहते, क्या था मुश्किल? उसने कुछ कहना थोड़ी था, नहीं, वो भी जानता था, क्योंकि दुश्मन अल्लाह के वली को जानता है कि ये एक शख्स कायनात को पलट सकता है, और यही किया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। तो अज़ान मोहतरम, अगर हम तौहीद की वादी में एंटर होना चाहते हैं तो हमें विलायत को अपने वजूद में ज़हूर देना पड़ेगा। और एक सिफत कि जो अल्लाह के पास है, वो सिफत खुदा अपने बंदों को देना चाहता है, वो रहम की सिफत है। हमारी जो एक मुश्किल है, हम एक दूसरे पर रहम नहीं करते। हम आप दूसरे माशरों की तारीफ करते हैं बाज़ औक़ात, जी फलाने माशरे में देखें कुत्तों का कितना ख्याल रखा जाता है, बड़े बड़े अच्छे लोग हैं। भाई वो कुत्तों का ही ख्याल रखते हैं, इंसानों का ख्याल नहीं रखते वो।
आप इंसान, अगर इंसानों का ख्याल होता तो इंसान इतनी तजलील में ना होता। इस्लाम जानवर के हुकूक भी बयान कर रहा है, लेकिन आप मुसलमान तो बने पहले, सबसे पहले तो इंसान के हुकूक का ख्याल रखें। रहम, रहमानियत, ये खुदा की तरफ से, ये खुदा ने माँ को दिए, माँ को ना दी होती तो माँ बच्चे को हमल में ना रखती। नौ माँ जो माँ हमल में अपने बच्चे को रखती है, ये खुदा की रहमानियत है उसके अंदर। बच्चा रो रहा हो, गिरिया कर रहा हो, सारी रात सोती नहीं है, किसने डाली है रहमानियत? खुदा ने डाली है। आप चल रहे हैं रस्ते से, आपने पत्थर साइड पे कर दिया, क्यों किया? शायद कोई गिर ना जाए, चोट ना लग जाए। ये आपके अंदर कहाँ से आया, किसने दिया आपको? जैसे ही ये कम हो जाता है ना, तो फिर आदमी क्या कहता है, पढ़ा रहे भाई मुझे इससे क्या। जैसे आज हम पूरे माशरे को कह रहे, होने दें हमें इससे क्या, जो भी हो रहा है ख़त्म हो गई है। और रोज़े क़यामत में अगर कोई जन्नत में जाए ना, तो उसे इतना परेशान या उसे तो खुश होने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? बल्कि इस बात का अफसोस होना चाहिए कि उस रहमान के होते हुए जहन्नुम में कैसे कोई चला गया। यानी उसकी तरफ, वो वाकया आपने सुना है, मलाइका एक शख्स को जहन्नुम की तरफ लेके जाएंगे, मुड़ के देखेगा पीछे, आवाज़ आएगी कि क्या देखता है मुड़ के, कहा परवरदिगार तेरी तरफ उम्मीद रखता हूँ। कहा अभी भी तुझे मेरी तरफ उम्मीद है? कहा हाँ परवरदिगार। कहा इसको छोड़ दो। यानी कितना रहमान है, कितना रहीम है। हज़रत नूह का वो वाकया कि हज़रत नूह ने अजाब को मांगा है, क्यों? क्योंकि 950 साल में चंद लोग मोमिन हुए, बस अल्लाह ने अजाब को टाला है। आप तारीख तारकुल अंबिया के सुजुल अंबिया पढ़ते रहते हैं, अल्लाह ने अजाब को टाला है। बाज रिवायात ये कहती हैं कि 80-100 साल अजाब टाला गया है, लेकिन बहरहाल फिर आया, आया सबको लपेट के ले गया। फिर अल्लाह ने हजरत नूह को बोला कि जो मट्टी है पानी के किनारे, इससे जो है वो कुछ चीज़ें बनाओ। उन्होंने बनाई, सूख गई। कहा नूह जाके इनको तोड़ दो। हजरत नूह ने कहा परवरदिगार मैं इनको कैसे तोड़ूं, मैंने इनको बड़ी मोहब्बत से बनाया है। तो कहा नूह हमने अपनी मखलूक को भी बड़ी मोहब्बत से खल किया, वो रहमान है। मैं बहरहाल आपको बता, बारिश कोई इम्कान होता है नहीं होता। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद आले मुहम्मद। बहरहाल अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह या अली। वो जाने मोहतरम सल्ले अला मुहम्मद। वक्त जो है वो थोड़ा है, पता नहीं शायद तेज़ हो जाए, अब बेहतर है कि मैं चंद जुमले आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, मखसूसी रात है वैसे भी। अज़ान मोहतरम, खूब ये दो, ये सिस्टम आज भी इसी नफूस पर है, ये सिस्टम आज भी तोड़ने में लगा हुआ है। फ़िरकावारियत, लिसानियत, रंग और नस्ल आपके सामने है। मुल्क के हालात ऐसे हैं कि बहुत सारी बातें आज डर के मारे करते भी नहीं है। बहरहाल मुल्क में भी तो रहना है भाई, क्या करें। तो लोग गलत भी तो फिर पोर्ट्रेट कर देते हैं, मीडिया वैसे भी आजकल बहुत तेज़ है। लेकिन आपके सामने है ना, दुनिया परस्ती है। हयात दुनिया की मिसाल आज क्या है कि देखें दुनिया में कितना अमन था और अमन, लेकिन खामखा यूक्रेन ने वॉर शुरू कर दी। अब यूक्रेन ने खुद, लोग बोलेंगे रशिया ने वॉर शुरू की, रशिया तो आराम से था, वो भी आराम से था, लेकिन किसने यूक्रेन को वरगलाया जो इतने दूर बैठा हुआ है और उसका काम ही यही है कि किसी मुल्क को सुकून से रहने ही नहीं दो। क्या है हयात दुनिया है ना, जाहिरी पावर को अपने पास रखना, जबकि नहीं है, असल खोखला है भाई। कोई जाहिरी पावर नहीं है सिवाय खुदा के, जहां तौहीद है वहीं ताकत है, जहां तौहीद नहीं है वहां खोखलापन है। जितने बड़े बड़े महल बना लो, जितने बड़े बड़े सुतून बना लो, जितनी बड़े बड़े टैंकर जहाज बना लो, रुई के गालों की तरह उड़ जाएंगे। ये ईमान होना चाहिए मुसलमान का। मुसलमान इतना कमजोर है कि जाहिर को देखता है तो बस चकाचौंध में घबरा जाता है, क्या होगा, क्योंकि हम इतने कमजोर हैं। हमने
اس ولایت کو اپنے وجود میں ظہور نہیں دیا. ہم انہی کی طرح کے جنہوں نے کھجوروں کے بدلے میں امام حسین کو شہید کر دیا. کچھ لوگ جو آئے تھے وہ کھجوروں کے لیے آئے تھے, ہر چیز کے لیے آئے تھے نا. عمر ابن سعد لعین شہر رہے کی حکومت, دنیا کے حکمرانوں کیا ہے یہ, دنیا کے جو حکمران ہیں ان کو کیا ہے, ڈیزگنیشن ملے گی, پوسٹ ملے گا, مراعات ملیں گی, یہ سب ملیں گی. قوموں کو بیچ دو, ان کو تباہ کر دو, ان کو ذلیل کر دو, ان کی خون ریزیاں, ان کے قتال کر دو, تمہیں یہ پوسٹ مل جائے گی. پوسٹ لے کے کہاں جائے گا آدمی, کتنے دن زندہ رہے گا. مگر فرعون سے بھی زیادہ بڑی کسی کی حکومت تھی, کہاں جا کے گرا ہے, اسی پانی میں جا کر کہ جس پانی کو موسیٰ کے رب نے راستہ کھولا تھا, وہیں جا کر مارا. اور خدا کی خدائی نے بھی دکھایا کہ تو جو اپنے آپ کو رب کہتا ہے, میں تجھے پانی میں ایسا ماروں گا کہ عبرت بن جائے گا. مگر اتنا ہی رب تھا تو پانی کو تھوڑی دیر خشک رکھتا نہیں. یہ مگر مسلمان کیونکہ تعلیمات حقیقی توحید سے دور ہے, اس لیے کھوکھلا ہے, ڈرتا ہے, خوف ہے. جانے محترم خدا یہی تو بار بار کہہ رہا ہے, تم حیات دنیا, تمہیں دنیا ایسی ہو گئی ہے کہ تم رسول کی بات نہیں سنتے. مولا متقیان ہے جو بلاغہ میں کوفہ والوں کو کیا کہہ رہے ہیں, صلی اللہ علیہ مار. خوب کیا کہہ رہے ہیں مولا متقیان کہ میں جب تمہیں لڑنے کا کہتا ہوں تم کہتے ہو ابھی سردی ہے, پھر کبھی کہتے ہو گرمی ہے. کیوں؟ حیات دنیا, دنیا تمہارے لیے عزیز ہو گئی ہے, ہماری بھی دنیا ہمیں عزیز ہے. میرا کام چل رہا ہے, میرا بزنس چل رہا ہے, میری پڑھائی چل رہی ہے, میرا پیکج چل رہا ہے, مجھے اس سے کیا, میرے گھر میں میری بہنیں بیٹیاں حجاب کرتی ہیں کہ نہیں کرتی, مجھے اس سے کیا, مجھے اس سے کیا حرام لقمہ کھا رہا ہوں کہ حلال لقمہ کھا رہا ہوں, مجھے اس سے کیا میرے گھر میں گانے بج رہے ہیں, مجھے اس سے کیا, مجھے اس سے کیا فرق. خوب یہ دنیا کتنے دن کی ہے جس سے آپ دل لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ اپنی زندگی میں عبادت بندگی کی طرف آئیں, وہ سجدوں کو تولانی کریں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, تو پھر خدا کی بھی آواز آئے گی نا, فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم وکذلک ننجی المؤمنین. خدا ہی ہے جو نجات دے, کوئی نجات نہیں دے گا. یہ دنیا نے دھوکہ دیا ہوا ہے آپ کو نجات دینے کا, یہ ظاہری طاقتیں دھوکہ ہے, یہ فیک ہے. وہ مسلمانوں کو سب سے پہلے تو خدا کی طرف آئیں, جب خدا کی طرف آئیں گے خدا خود راستہ دے گا. اور کم از کم اپنے ملک کو ہم بہتر کریں. جانے محترم کم از کم انسان اپنے گھر کو تو اچھا کرے. جب آپ اپنے گھر کو اچھا کریں گے تبھی تو دنیا اچھی ہوگی. گھر اچھا نہ ہو, انسان بعض اوقات اپنے گلی یا بلدیہ پر کمپلین کرتا ہے, بھائی آپ کی گلی کے سامنے اگر کوئی چیز خراب ہے تو آپ کا بھی تو حق بنتا ہے, اگر ان میں صلاحیت نہیں ہے تو آپ خود کچھ بہتر کر لیں. گڑا آپ کے گھر کے سامنے ہے, دھڑ دھڑ آپ کی اپنی گاڑی لگتی ہے, تو بھائی دو چار سیمنٹ کی بوریاں اگر لگا کر اگر آپ اس کو بند کر دیتے ہیں تو کیا نقصان ہے. لیکن نہیں, کیونکہ میں خود اپنے آپ کو ہی نہیں جانتا. میں نے اپنی زندگی کے گڑھے پر نہیں کیے, میں گلی گڑھے کہاں سے پر کروں گا. میں خود دنیا کی لالچ, دنیا کے خوف, اور یہ شیطان جو شجرہ خبیثہ ہے اس نے سسٹم کو اتنا انہینس کیا ہوا ہے کہ انسان کو یہ احساس ہی نہیں ہونے دیتا کہ یہ غلطی کر رہا ہے یا صحیح کر رہا ہے. ہر آدمی کہتا ہے میں صحیح ہوں. لوگ حج کر کے واپس آ جاتے ہیں پھر بھی غلط سب چل رہا ہے, صحیح ہے, بس اللہ میرے حج قبول کرے. حاجی صاحب 7 دفعہ حج کر کے آئے. اس طرح ہمارے لوگ ہیں, زیارتوں میں جا رہے ہیں, زیارت پہ جانا ہے, ہر سال جانا ہے, اچھی بات ہے جائیں. اب تو اسٹیٹس سمبل ہو گیا ہے, میں 8 سال سے عاشورہ کر رہا ہوں, میں یوں, میں یہ اجزان محترم زیارت معنی ملاقات کے, ان 8-10 دفعہ میں امام حسین سے ملاقات کتنی ہوئی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نہ جائیں, اللہ نے آپ کو دیا ہے, آپ جائیں, آپ اور لوگوں کو بھی لے کے جائیں,
लेकिन अभी ये मतलब हम हर चीज़ में उतरते चढ़ते, फेसबुक अपडेट हो रहा होता है, इंस्टाग्राम अपडेट हो रहा होता है। भाई अपने बातिन को हुसैन के आगे अपडेट करो। इमाम हुसैन तुम्हारे स्टेटस को बताएंगे तुम्हारा स्टेटस क्या है। वो जो तुम लेकर आए थे बुग्ज और कीना, खत्म हुआ कि नहीं हुआ? हुसैन की बादशाही में भी आके इंसान जो है वो बुग्ज और कीना लेकर वापस आ रहा। मैं कितनी फैमिलियों को देखा वापस आने के बाद भी वही आपस में चुपकलेशियां, नाराहतियां, एक दूसरे की बुराइयां। वो भाई आप फिर हुसैन के दर से नहीं आए, आप तो दरो दीवार देख के वापस आ गए। कैसे हो सकता है कोई हुसैन की बारगाह में जाए? एक यहूदी जो है वो गोल्ड का कारोबार करता था, उसका डर था, इराक में हालात खराब हुए, वो घबरा के छुप गया कि भाई कहीं जान को खतरा ना हो। कुछ दिन बाद गया, देखा दुकान में से माल वाल सब लुट गया, बहुत परेशान था, बहुत परेशान, इससे बेहतर डिप्रेशन में मर जाता। उसने न जाने किस तरह अपने आप को जो है वो इमाम हुसैन से तवस्सुल किया। यहूदी था लेकिन बहरहाल क्योंकि वहाँ की फ़ज़ा ऐसी है कि लोग इमाम हुसैन को मानते हैं। कुछ दिन बाद कहता है कि मैं ऐसी नजफ गया और वहीं कुछ दिन रहने लगा, तो एक अपने जानने वाले जिसका काम भी यही था पत्थर बेचना सोना, उसकी दुकान बैठा हुआ तो एक शख्स आया, कहा कि मुझे कुछ माल बेचना है। जैसे ही उसने वो बैग खोला, संदूक खोला, तो सारा मेरा माल था। मैंने अचानक से उस पर हमला किया, खैर वो भाग गया, सारा वो मेरा माल मुझे मिल गया। सिर्फ इमाम हुसैन से तवस्सुल किया, और कुछ चीज़ नहीं है इमाम हुसैन के लिए देना। सिर्फ इमाम हुसैन उसका कल्ब खरीदना चाहते थे, वो यहूदी मुसलमान हो गया। इमाम हुसैन कल्ब खरीदते हैं। जिसके कल्ब हुसैन खरीद ले, क्या उसके कल्ब में किसी और के लिए नफरत होनी चाहिए? आप खुद तसव्वुर करें ना, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि विलायत ज़हूर नहीं कर रही, नफूज नहीं कर रही। और वही जितने मैंने कल आपकी खिदमत में अर्ज किया कि जितने दर्जे कुरान की आयात के हैं उतने बहिश्त के दर्जे हैं, लेकिन ये कुरान की आयात के दर्जे तब आपको मिलेंगे जब कुरान पर अमल होगा। कुरान पे अमल कितना है, कुरान से अमल कितना है? और कुरान पे अमल नहीं हो सकता जब तक विलायत अंदर नफूज ना करे। रसूल खुदा ने क्या फरमाया, मैं दो भारी चीजें छोड़ के जा रहा हूं तुम्हारे पास, गिरान बहार, हदीस सकलैन, तमाम किताबों में अहले सुन्नत अहले शिया मुतफक्का अलैह हदीस है, हदीस सकलैन, दो भारी चीजें छोड़ के जा रहा हूं। और जब तक तुम इन दो भारी चीजों से मुतमस्सिक नहीं होगे, मुझ तक हौज़े कौसर तक नहीं पहुंच सकते। कुरान के दर्जात चाहते हैं, बहिश्त के दर्जात चाहते हैं, तो यहां अहले बैत को थामना पड़ेगा। और अगर अहले बैत को थामा है तो फिर कुरान को अपने वजूद में पैवस्त करना पड़ेगा। आज लोग सवाल करते हैं, हम इमाम को देखना चाहते हैं, मौलाना हम इमाम की ज्यारत चाहते हैं, कोई वजीफा दीजिए। लोग हमारे बारे में भी खुशफहमी का शिकार रहते हैं कि मौलाना आपकी तो इमाम से मुलाकात हो गई होगी। जाने मोहतरम, खताकार गुनाहगार आँखें हैं, ऐसा नहीं है कि दिल नहीं चाहता। बहुत शर्मिंदगी हुई, मैं आज एक वाकया पढ़ रहा था। एक आलिम दीन कहते हैं कि मैं, आयतुल्ला शमसुद्दीन अपनी किताब रोज़गारान जिल्द 5 में ये बयान करते हैं कि मैं मस्जिद जमकरान में था, मेरी आंख लग गई, मतलब मैं उससे पहले, लेकिन मैंने देखा मस्जिद जमकरान में बड़ा रश, तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि इतने सारे लोग हैं और मौला नहीं आ रहे हैं। उसी असना में मेरी आंख लग गई, आंख लगी तो मैंने इमाम को ख्वाब में देखा। मैंने वही बात इमाम को ख्वाब में कही कि मौला इतने सारे लोग हैं और आप आ नहीं रहे। तो इमाम फरमाते हैं कि ये सारे लोग मेरे लिए नहीं आए, ये अपनी ख्वाहिशात अपनी आरजुओं के लिए आए। हाँ मगर वो एक शख्स जो कोने में बैठा है ना, बूढ़ा सा, वो मेरे लिए आया है। हाँ मेरी आंख खुली
तो मैंने कहा पता नहीं मेरा ख्वाब सच्चा है कि नहीं है, तो मैंने उस कोने को जिसमें इमाम ने इशारा किया देखा, तो मैंने देखा कि हाँ एक बूढ़ा शख्स उस कोने में इबादत कर रहा है, गिरिए करता है, रो रहा है, नमाज पढ़ता है, तजर्रो कर रहा है। अब मैं उसकी नमाज ख़त्म होने का इंतज़ार करता रहा करता रहा, फिर मेरी आँख लग गई, रात का पहर था, फिर जब मेरी आँख खुली मैंने देखा बूढ़ा शख्स जा चुका है। मैंने कहा हाय किस्मत कि मैं उस शख्स को तो देखता मिलता कि जिस जो इमाम का हकीकी इंतज़ार कर रहा है। तो इसी तरह मैं बहरहाल जो है वो एक कहीं से गुजर रहा था तो मुझे एक दुकान से इत्र की खुशबू आई, तो मैंने देखा दुकान बंद है कि मैं देखूं कि ये किसकी दुकान है। तो अल्लाह वो जो चीज़ जिसने मुझे भी हिलाया शायद कि अच्छा करे कि मैं बेहतर हिल जाऊँ, वो कहते हैं कि रात को सोने से पहले अपने जहनों और ख्यालों में मैं इमाम ज़माना को ले कर सोता हूँ। मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई अपने ऊपर कि मैं सोते हुए इमाम को अपने जहन में ले कर नहीं सोता। कहते हैं कि मैं सोता हूँ कि शायद जब मैं उठूँ तो मुझे इमाम की खुशबू आए। तो वो कहते हैं वो किसी ने कहा कि कोई शख्स आया था, कौन था, कहा बूढ़ा था शख्स आया था, कहता खुशबू तो वैसी थी, कहता हाँ, कहा उस बूढ़े शख्स ने कहा था कि इमाम ने आपको सलाम भिजवाया है, कहा मैंने अपनी किस्मत पर गिरिया किया कि मैं उस शख्स को भी नहीं देख पाया कि जो उसने इमाम का सलाम मुझे भिजवाया है। अज़ान मोहतरम, अब ये कैसे होगा, कब हम अपने आप को इस काबिल करेंगे कि हम अपने इमाम को जो है वो देख सकें। अल्लाह सलावत भेजते मोहम्मद वाले अहमद। बहरहाल मैं दस पजा आप सब से माफ़ी का भी तलबगार हूँ। बाज़ औक़ात इंसान जुमला ऐसा बोल बैठता है, हो सकता है किसी के दिल को आज़ारी हो, असल हदफ किसी के दिल की आज़ारी नहीं है, दर्द दिल है कि जो हमें बहरहाल बयान करना चाहिए। इसने बहुत करबला में ऐसे ऐसे दिल थे कि जो आज तक तिलमिला रहे हैं, जब मदीना में इमाम हसन मुश्तबा को जहर दिया गया और जिगर के टुकड़े तश्त पर आ रहे थे, उस हालत में भी इमाम ने अपने छोटे से बच्चे को बुलाया और उसको एक ख़त सा लिख के दिया और तावीज़ नुमा उसके हाथ पे बांध दिया गया और ये कहा कि बेटा जब बहुत मुश्किल आए ना ज़िंदगी में, और माँ को ये तजवीज़ किया क्योंकि वो तो हज़रत कासिम तो छोटे से हैं, कि जब बहुत मुश्किल आए ज़िंदगी में तो इस तावीज़ को खोल लेना। मगर हज़रत कासिम की ज़िंदगी में मुश्किल कैसे आती, जिसका चचा हुसैन हो, जिसके चचा हज़रत अब्बास हों, उसे सारी ज़िंदगी में कैसे मुश्किल आती, नहीं आई मुश्किल। आशूरा शब आशूरा हो गई, हर माँ अपने बच्चे को तैयार कर रही है। कासिम की माँ भी कासिम से यही कह रही है, बेटा कासिम सुबह देर नहीं करना अपने चचा जान। शब आशूरा जब खेमों में सब बैठे हुए हैं, इमाम सबको उनके मकामात बता रहे हैं, ये बच्चा अभी खैमे में पीछे बैठा हुआ है, मकातिल यही बयान करती हैं, छोटा है। जब इसने देखा कि सबको कह दिया मुझे कुछ नहीं कहा गया, सलाम हो बनी हाशिम के जवानों पर, अजीब मारिफत थी इनको, क्या कहता है, चचा जान क्या हमारी बारी नहीं आएगी। ये सुनना था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। इमाम ने अज़ान मोहतरम, मैं यहाँ बहरहाल एक बात ज़रूर कहूँगा और ये हमारे माशरे का बड़ा अलमिया है, हमने करबला वालों को अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं किया। अगर आज हमारे लिए ये 13 साल का बच्चा रोल मॉडल होता ना, तो हमारे बच्चे कासिम बनना चाहते,
हमने अपने जवानों को कासिम नहीं बनवाया कि जिसके वजूद कासिम तकसीम से है ना, यानी जिसके टुकड़े हो जाए। अब इस बच्चे ने से पूछा इमाम हुसैन ने, अब इमाम हुसैन भी जानते हैं, जाहिर है बच्चा तो बच्चा है, लेकिन बच्चा भी तो इमाम हसन का बेटा है ना। यही पूछा, बेटा मौत आपके लिए क्या है? जनाब कासिम फरमाते हैं, चचा जान, मौत मेरे लिए अहल्ला मिनल असल, शहद से भी ज़्यादा मीठी है। ये जुमला खिताबत का जुमला नहीं था, ये मारिफत का जुमला था। ये ला इलाहा इल्लल्लाह जिस वजूद में उतर जाए, ये उसका जुमला, मौत मेरे लिए शहद से भी ज्यादा मीठी। तो इमाम हुसैन ने कहा, कासिम न सिर्फ आपकी बारी बल्कि आपके भाई अली असगर भी शहीद हो जाएंगे। बनी हाशिम का खून था, जोश खा गया, कहा चचा जान मगर दुश्मन खेमों तक आ जाएंगे? कहा नहीं बेटा, हम खुद अली असगर को लेके जाएंगे। हाजादारा ने मोहतरम, रोजे आशूर आई, अभी शबीए तबर्रुगात बरामद होगा। अब ये रातें आहिस्ता आहिस्ता अपने आखिरी मकामों की तरफ बढ़ रही हैं, ज़ाहिर है चंद रातें ही रह गई हैं। हर रात कहीं ना कहीं किसी फर्द से मंसूब है। गुलशन जहरा आहिस्ता आहिस्ता बिखरता जा रहा है, बिखरता जा रहा है। देखा उम्मे फरमा ने कासिम खेमे में बैठे हुए हैं, सर झुकाए, कहा बेटा क्या हुआ, आप अभी तक गए नहीं? कहा मैं कई दफा गया हूं मगर चचा मुझे इजाजत नहीं दे रहे। जब भी जाते हजरत कासिम, इमाम हुसैन इजाजत नहीं देते, नूर नजर है, अपने भाई का बेटा है, कैसे इजाजत दे? तो माँ को वो बात याद आई जो इमाम हसन ने अपनी शहादत के वक्त कही। कहा बेटा कासिम, आपके बाबा ने एक तावीज आपको पहनाया था और ये कहा था कि जब बहुत मुश्किल पड़ जाए ना तो इसको खोल लेना। बेटा इससे मुश्किल जिंदगी में कोई और वक्त नहीं आएगा, इससे मुश्किल कोई और वक्त नहीं आएगा। कासिम ने उस तावीज को खोला तो अपने बाबा का खत था, उसको चूमा, आंखों में मस किया, आगे अपने बाबा की तहरीर पढ़ी। कहा बेटा कासिम, जब ये देखो कि दुश्मन ने चारों तरफ से तुम्हारे चचा को घेर लिया है ना, तो जान देने में दरेग नहीं करना। बस आजादाराने मोहतरम, ये पढ़ना था, हजरत कासिम के चेहरे पर एक खुशी आ गई। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, कैसे जवान हैं ये जो अपनी जान का नजराना पेश करना चाहते हैं, इश्क के दरिया में डूबना चाहते हैं। जैसे ही पढ़ा, अब जब हजरत कासिम इमाम हुसैन की तरफ आ रहे हैं ना, तो अब हजरत कासिम के चलने से इमाम हुसैन को पता चल गया कि अब ये सिफारिश लेके आ रहा है। जैसे ही इमाम हुसैन के पास पहुंचे, बाबा का खत पकड़ा दिया। बस खत पर निगाह पड़ी इमाम हुसैन की, ऐसे गुर्बत में किसी को किसी का भाई याद ना आए। या हुसैन, और क्या क्या याद आया होगा, क्या क्या याद, भाई याद आया तो क्या याद आया होगा? सबसे पहले क्या याद, मदीना में जलता हुआ दरवाजा, अल्लाह, बाबा, रात की तारीकी में मां का जनाजा, भाई है ना, भाई के साथ साथ बाबा के माथे पे फराह, भाई के जिगर के टुकड़े, अल्लाह अकबर।
मकातिल कहते हैं, अरबाब मकातिल लिखते हैं कि हजरत इमाम हुसैन ने हजरत कासिम को अपने सीने से लगाया और इतना गिरिया किया कि दोनों बेहोश हो गए, बेहोश हो गए। और उससे पहले बाज़ मकातिल ये भी बयान करते हैं कि हजरत कासिम पहले इतना आए थे कि अपने चचा के पाँव में पड़ते थे, चचा जाने थे, चूमते थे, बेहोश हो गए। बाज़ मकातिल लिखते हैं कई दफा बेहोश हुए, बाद में इजाजत दी। अब इजाजत कैसी है? आप हजरत कासिम के बारे में सुना है कितने साल के हैं, बदन कितना नहीफ सा है, जरा नहीं आ सकती। वो जो खोल सर पे पहना जाता है वो भी नहीं आया, अमामा पहनाया गया, तलवार दी गई, घोड़े पे भेजा गया। रावी कहता है ऐसे लग रहा है कि चांद का टुकड़ा जा रहा है, क्योंकि हसन का चश्म हुरैन है, जंग तो लड़ी, चंद लोगों को जिनको वार किया वो एक ही शख्स के बेटे हैं, उस शख्स को तहश आ गया। बस अज़ादारान मोहतरम, बस जो है वो चंद दकीके और आपसे इल्तमासे दुआ। अज़ादारान मोहतरम, दुश्मन बनी हाशिम के जवानों को हरा नहीं सकता था, मगर धोखे से इन्होंने हराया है। बाज जगह मैंने देखा कि क्योंकि हजरत कासिम इतनी शुजात से लड़ रहे थे और रुक नहीं पा रहे थे, तो कहते हैं जो पाँव में उस ज़माने में जो भी चीज़ पहनी जाती थी उसके बंद खुल गए, तो इशारा किया कि बंद खुल गए हैं। उस की तरफ ध्यान जैसे ही कहते हैं हजरत कासिम का गया, ने सर पे खूल तो था नहीं, एक ऐसा वार किया कि सर फिराख में हो गया, खुल गया। उसी हालत में हजरत कासिम जमीन पर आए, जैसे जमीन पर आए कहा चचा जान मेरी मदद को पहुंचे। बस इमाम हुसैन ने ये सुनना था, इमाम हुसैन इतनी तेजी से आए जैसे कोई परिंदा बादलों को चीरता हुआ जमीन की तरफ आ रहा होता है। वो शख्स जिसने ये सर पर जरबत डाली थी, उसने चाहा कि मैं सर को तन से जुदा करूं, मगर इमाम ने आते ही ऐसी जरबत लगाई उसका बाजू कलम हो गया। उसने शोर मचाया बचाओ, उसके शोर ने दुश्मन के लश्कर के घोड़ों को दाएं को बाएं तरफ, बाएं दाएं तरफ हो गए। अब आप खुद समझ सकते हैं हर घोड़े की टाप में कासिम कहते थे चचा जा, नहीं न जाने क्या हुआ। वो छोटा सा बदन है, दाएं पसलियां बाएं तरफ, बाएं पसलियां दाएं, मेरा मौला पहुंचा है। बसन जुमले अजादारा ने मोहतरम, इमाम ने ये जुमले किसी बदन पर नहीं कहे सिवाय हजरत कासिम के। कहा कि ऐ मेरे भतीजे, ये चचा के लिए कितना सख्त है कि आप उन्हें पुकारे और मैं ना पहुंचू। बस अजादारा ने मोहतरम, मकातिल कहते हैं मेरे मौला ने हजरत कासिम को अपने वजूद से लगाया कि हजरत कासिम की टांगें जमीन पर घसीटती हुई और उसी हालत में खैमों में पहुंचा दिया। अल्लाह